एक हरे भरे बाग में, जहां पेड़ों की छांव में चिड़ियों का चहचहाना गूंजता था, एक बंदर अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था। बंदर की मस्ती और चंचलता ने उसे हमेशा से सबसे अलग रखा था। उसकी आंखों में चतुराई और नटखटपन झलकता था। वह अपने लंबे हाथों से पेड़ों की शाखाओं पर कूदता, कभी एक डाल से दूसरी डाल पर झूलता और कभी-कभी नीचे आकर जमीन पर दौड़ता। लेकिन आज उसका ध्यान कुछ और ही था। बाग के एक कोने में दो बिल्लियां एक दूसरे के साथ खेल रही थीं। एक बिल्ली सफेद थी, जिसका फर चांदनी रात की तरह चमक रहा था, और दूसरी बिल्ली काली थी, जो रात के अंधेरे में खोई हुई सी लग रही थी। दोनों बिल्लियां एक दूसरे के साथ मस्ती कर रही थीं। कभी एक दूसरे के चारों ओर दौड़ती, कभी एक दूसरे को हल्के से धक्का देती। बंदर ने उन्हें देखकर सोचा, ये दोनों कितनी मजेदार हैं। मुझे भी उनके साथ खेलना चाहिए। बंदर ने अपनी चंचलता का प्रदर्शन करते हुए पेड़ से कूदकर बिल्लियों के पास पहुंचा। उसने अपनी उपस्थिति से उन्हें चौंका दिया। सफेद बिल्ली ने उसे देखते ही अपनी पूंछ खड़ी कर दी, जैसे वह किसी खतरे का सामना कर रही हो। दूसरी बिल्ली ने थोड़ी देर तक उसे घूरा, फिर धीरे धीरे उसके पास आई। तुम कौन हो? सफेद बिल्ली ने संकोच से पूछा। मैं तो बस एक मस्त मौला बंदर हूं, जो तुम दोनों के साथ खेलना चाहता है। बंदर ने मुस्कुराते हुए कहा। काली बिल्ली ने अपनी आंखें चौड़ी कर दी। तुम्हें पता है, हम बिल्लियां हैं, हमें खेलना पसंद है, लेकिन हम बहुत चालाक भी हैं। बंदर ने अपनी आंखों में चमक लाते हुए कहा। चालाकी का क्या, मैं भी तो चालाक हूं। चलो एक खेल खेलते हैं। बिल्लियों ने एक दूसरे की ओर देखा और फिर सफेद बिल्ली ने कहा, ठीक है, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि तुम हमें धोखा नहीं दोगे। बंदर ने अपनी उंगलियों को चिढ़ाते हुए कहा। धोखा? मैं तो बस मजे करना चाहता हूं। इस पर काली बिल्ली ने मुंह चिढ़ाते हुए कहा। तो ठीक है, हम एक दौड़ लगाते हैं। जो पहले पेड़ के शीर्ष पर पहुंचेगा वही जीत जाएगा। बंदर ने खुशी खुशी सहमति जताई। दौड़ की शुरुआत हुई और बंदर ने अपनी लंबी कूदों से पेड़ पर चढ़ना शुरू किया। बिल्लियों ने भी अपनी तेजी से दौड़ लगाई। सफेद बिल्ली ने अपनी फुर्ती से एक शाखा पर छलांग लगाई, जबकि काली बिल्ली ने उसे पकड़ने की कोशिश की। बंदर ने अपनी चंचलता का पूरा उपयोग किया और तेजी से ऊपर चढ़ता गया, लेकिन बिल्लियों ने हार नहीं मानी। वे भी अपने तरीके से कोशिश कर रही थीं। थोड़ी देर बाद बंदर ने देखा कि बिल्लियां उसे पकड़ने के लिए एकजुट हो रही हैं। अरे, ये तो मजेदार हो रहा है, उसने सोचा और तेजी से चढ़ने लगा। आखिरकार बंदर ने पेड़ के शीर्ष पर पहुंचकर जीत का जश्न मनाया। उसने चिल्लाते हुए कहा, मैं जीत गया। बिल्लियों ने हार मान ली, लेकिन उन्होंने भी मुस्कुराते हुए कहा, तुम सच में चालाक हो बंदर। इस तरह एक मजेदार दौड़ ने उन्हें एक दूसरे के करीब ला दिया। में खेलते हुए बंदर और बिल्लियों ने एक नई दोस्ती की शुरुआत की। अब वे हमेशा एक साथ खेलते, मस्ती करते और एक दूसरे की चतुराई का आनंद लेते। इस बाग में, जहां हर दिन नई कहानियां बनती थीं, एक बंदर और दो बिल्लियों की दोस्ती की कहानी भी शामिल हो गई।